ये हमने आटा गूंथ ली हूँ। ये हमने तेल गरम कर रखी हूँ। ऐसे हम सारा बना लेंगे। ये देखिए चकरी समोसा, ये है चकरी समोसा। आप एक बार बना के खाएंगे तो बार बार बना के खाएंगे। बहुत टेस्टी है ये, बहुत अच्छा करारे कुरकुरे और टेस्टी। देखिए आप सब भी बनाइए, खाइए। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना। कहाँ कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करना। मेरे चैनल पर जाके सब्सक्राइब करना। कहाँ कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके बताना। और नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। बाय बाय। ये देखिए।